क्योंकि ये मजदूर अशराफिया जहनी तौर पर शिकस्त खा चुकी है ये नजरियाती तौर पर मुनरफ हो चुकी है और ये वो नजरियाती मौकफ है जो इस्तलाल तो है जो कार्ल मार्क्स ने और मजदूरों के इंकलाबी रह दिया था उस पर अपना इतम खो चुकी है इसलिए इनके पास मेहनत कश तबके की लड़ाई लड़ने के लिए इस्तेदलाल भी नहीं है मौकफ भी नहीं है दलायल भी नहीं है और ये लड़ाई लड़ना भी नहीं चाहते तो इस जो पे मेहनत कश तबके को यह भी सोचना पड़ेगा कि ये निजाम और इसके जो घन चक्कर हैं इसमें जो छोटी छोटे मतालबात हैं जो लाजमी मतालबात होते हैं जो वर्किंग आवर्स के मतालबात होते हैं जो तनख्वाह में अजाफे के मतालबा होते हैं जो सालाना इंक्रीमेंट के मसाइल होते हैं या वर्किंग के दीगर बहुत सारे मसाइल होते हैं जो रोजमर्रा काम के होते हैं वो मुतालबात बहुत अहम है उनसे भी सरफे नजर नहीं किया जा सकता लेकिन असल मसला ये है कि इस निजाम के रहते हुए हमारे जितने भी मुतालबात तस्लीम किए जाते हैं उससे बहुत बड़े ज्यादा भी साथ पैदा कर दिए जाते हैं तो इस निजाम के अंदर अगर कोई किसी को फायदा है तो वो सरमादार है वो हुक्मरान ग्रोह है और मेहनत कश तबका उसको एक मशीन से एक बोलने वाली मशीन से ज्यादा कोई दर्जा हासिल नहीं है तो मैं समझता हूँ कि इस युम पर हमारे पास एक मौका है कि हम मजदूर तहरीक का मजदूर नजरियात का मजदूर जिदोजोद का उनकी कामयाबियों का और नाकामियों का जायजा लें और फिर हम देखें कि क्या गैर नजरियाती जिंदगी गैर नजरियाती जिदोजोद गैर नजरियाती तर्ज अमल से हम नजात पा सकती हैं किसी मंजिल पे पहुंच सकती हैं या हम पहले से ज्यादा पचीदा मसाइल में गिर जाते हैं आज भी वाहिद हाल ये है कि मेहनत काश तबका अपने इनकलाबी और नजरियाती मौकफ को और अंदाज को और जिदोजोद के वो जो अठारह सो छियासी में एक सबक मिला उन्नीस सौ सतारह में एक सबक मिला और उन्नीस में एक सबक मिला और दुनिया में जितनी भी आ, क्यूबा में और अफ्रीका में और दुनिया के जहां जिन ममालिक में भी मेहनत कश तबके ने कामयाबियां हासिल की उनके पीछे नजरियाती क्या थी वो कौन सी ताकत थी जिसने बड़ी बड़ी रियासतों के साथ लड़ने और फिर उनको मसमार करने की सलाहियत थी वो यकीनी तौर पे वही सोशलिस्ट नजरियात थे जो कार्ल मार्क्स ने आ, आ, अपने मुख्तफ तसानी के जरिए अपने जिदोजहद के जरिए बताए और उसने अपने ऐसा केस एक वजह किया जिसमें इस्तेहसाल की सारी कहानी को पेश किया उसने मेहनत को लूटे जाने के पूरे प्रोसेस को पूरी सराहत और वजाहत के साथ पेश किया और फिर उसने इनके ये भी बताया कि ये सरमायादारी निज़ाम बहरानों का निज़ाम है और उस मौरानों से निकलने के लिए इनके पास मेहनत कश तबके के मजीद इस तहसाल के अलावा कोई रास्ता नहीं होता और कार्ल मार्क्स ने जो मेहनत कश तबके की सोशलाइजेशन का जिक्र किया उसकी इज्त की बात की उसकी इबादत की बात की और मिलकर जदोजहद करने लड़ने और कामयाब होने की बात की वही हमारे रहनमा असूल है और उन्हीसूलों पर हम आगे बढ़ के इस जालमाना नदाम का खात्मा कर सकते हैं जिसमें हमारा मतलब सिर्फ उजरत का नहीं रहता सिर्फ वर्किंग आवर्स का नहीं रहता ये होते हैं हम आ, हम ये नहीं कहते कि इतने हजार उजरत हो हम कहते हैं कि एक मजदूर को उसकी जरूरत के मुताबिक मिलना चाहिए और उसकी इसदाद के मुताबिक उसे काम लेना चाहिए और जो तमाम वसायल मेहनत कश तबके ने लाखों करोड़ों सालों मेहनत से पैदा किए हैं और आज जदीद शक्ल में भी उसमें मेहनत का आंसर फैसला कौन है उसको फिर तमाम इंसानियत का तमाम पूरी दुनिया इस ग्लोब पे जो आठ अरब इंसान है उनका बराबर का हक होना चाहिए यह नहीं होना चाहिए कि चंद एक अरबपति है चंद सौ अरबपति हैं जिनके पास पूरी दुनिया की अस्सी पचासी फीसद दौलत है और फिर बाकी जो आठ अरब इंसान है उनके पास फकत पंद्रह फीसदी वसाइल है और उसमें भी फिर इतनी दर्जा बंदियां हैं कि जो बिल्कुल निचली पड़ती हैं, वर्किंग क्लास हैं, वो इंसानी जिंदगी गुजारने से भी कासर है उनका जो मारे जिंदगी इतना पस्त है कि उसको इंसानी जिंदगी करार नहीं दिया जा सकता आज के इंसान को इंसानी जिंदगी मतलूब है और वो इंसानी जिंदगी पे मबनी समाज के खात्मे से ही मुमकिन है इसलिए इस यम मई का भी यही पैगाम है कि हमें अपने नजरियात से आगही हासिल करनी होगी हमें इंकलाबी नजरियात को जानना होगा और इनकलाबी जिदोजहद को कैसे किया जाए ये हमें सीखना होगा और तबके को कैसे यकजा किया जाए क्योंकि अगर तब्दीली आनी है तो वो मेहनत कश तबके की जिदोजहद के जरिए जिदो आनी है और इसका कोई और तरीका कार नहीं है इस निजाम को उखाड़ना पड़ेगा जो इस पे पर मबनी है और एक ऐसा निजाम लाना होगा जो तमाम इंसानों को इंसानी जिंदगी मुहैया करे। बहुत शुक्रिया